हेलो गाइस, राधे राधे। मैं ये केले की चिप्स बना रही हूँ। कच्चे केले हैं जो मैं सब्जी बनाने के लिए लाई थी, लेकिन मेरे बच्चों को केला की चिप्स भी बहुत पसंद है, तो मैंने सोचा उन लोगों के लिए आज चिप्स ही बना देती हूँ इसकी। ये गाइस मेरा ब्लॉग 2 दिन पहले का है, लेकिन मैं आज शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ। आप कमेंट में बताना कि किस किस के यहाँ इसकी सब्जी भी खाते हैं। हमारे यहाँ तो सब्जी भी सबको बहुत पसंद है। और देख सकते हैं आप, चिप्स भी कितनी अच्छी बनी है, एकदम कड़क और क्रिस्पी बनी हुई है। मेरी बेटी को तो बहुत पसंद आई।